वसीम भाई एक ये पट्टी लगी पड़ी है, ये लगा पड़ा है, ठीक है। ये ब्रेकर लगे पड़े हैं, ये केबल जा रही है पीछे से, ठीक है। ये लगी पड़ी है, ये 3 पट्टी तांबे की लगी पड़ी है, ये जा रही है वहाँ तक है। ये इतनी मोटाई है इस पट्टी की ना, देख लो ये मोटाई की। ये 3 पट्टियाँ ये नहीं हैं, ठीक है। बाहर से ये आ गया और इस तरफ आ जाओ भाई, एक ये लगा पड़ा है, ठीक है। ये ब्रेकर लगे पड़े हैं, केबल लगी पड़ी है, ठीक है। ये ब्रेकर लगे पड़े हैं, ये लगे पड़े हैं, ये लगे पड़े हैं। 2 ये बड़े ब्रेकर लगे पड़े हैं मेन जो डीपी के हैं। 3 पट्टियाँ ये छोटी हैं, 3 ये बड़ी हैं, 3 ये हैं, 3 ये लंबी पट्टियाँ यहाँ से लेके वहाँ तक, ठीक है। और 3 पट्टियाँ उस पर लगी पड़ी हैं। ये सामान है सारा, ठीक है। नीचे लगे पड़े ये कैपेसिटर, ठीक है जी। ये कैपेसिटर, ये कैपेसिटर देख लो जी, ठीक है जी। और ये पूरा ये पट्टी ये लगी